हेलो दोस्तों, मेरा नाम है पुष्कर और स्वागत है आपका ओला वाले वीडियो में, जहां पर मैं एक और कमी की बात करूंगा इस ओला की। और हो सकता है किसी में आए या किसी में नहीं आए, लेकिन जिसमें ड्रम ब्रेक हैं उसमें ज़रूर आएगी। वो जो कि मेरे CD 110 है, होंडा CD 110 मोटरसाइकिल, उसमें भी ये कमी मेरे को आती है। तो वो कमी है आवाज़ की, मतलब कि। लेकिन पहले सब्सक्राइब करना ना भूलें, प्लीज़ सब्सक्राइब करके ज़रूर जाएं। और वो कमी है मेरे, जैसे कि ये जो ड्रम ब्रेक्स के ब्रेक हैं, तो ये क्या है कि मेरे को लगता है कॉम्बी ब्रेक में ज़्यादा आती है, लेकिन पीछे कॉम्बी ब्रेक नहीं है, पीछे सिंगल है, तो उसमें भी ये आवाज़ आती है। और आप देखेंगे, आप चलाते होंगे ड्रम ब्रेक वाला ये स्कूटर, तो शायद आपको भी आवाज़ आए। ये क्या, चलते वक्त ये दोनों हिलते हैं, ऐसे हिलते हैं, तो इनकी आवाज़ बहुत बुरी लगती है। और ऐसे अजीब सा लगता है कि ये कहाँ से आवाज़ आ रही है। तो मैंने गौर किया, पहले मैंने सोचा पैनल कोई बज रहा होगा। ये देखिए, पैनल एकदम एक्यूरेट मिले हैं मेरे को। और पैनल गैप का वीडियो बनाऊंगा बाद में, लेकिन आज इसकी बात करते हैं। और सब्सक्राइब करना ना भूलें, और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपकी स्कूटर भी, आपका स्कूटर का ये भी आवाज़ करता है या नहीं करता है। ये देखिए, ऐसी आवाज़ करता है। ये तो मैं खैर ये एंटी क्लॉक वाइज घुमा के बता रहा हूँ आवाज़, लेकिन ये ऐसी ही आवाज़ आती है। ये देखिए, ऐसी आवाज़ आती है। ये पता नहीं क्यों आवाज़ करता है, तो थोड़ा सा ओला इस पर भी ध्यान दो। और पीछे वाला ब्रेक है, पीछे वाला ब्रेक है, तो ये भी बहुत आवाज़ करता है। ये भी मैंने देखा कि आवाज़ करता है। तो ये चीज़ क्या है, इरिटेट वाली होती है। कोई ध्यान देता है ज़्यादा तो उसके लिए इरिटेशन का इश्यू बन जाता है। लेकिन जैसे इसमें से आवाज़ आ रही थी, तो ये तो मैंने बंद कर दी, परमानेंट ही बंद हो गई। आप पीछे से देख सकते हैं, पीछे देखिए आप, ये देखिए, पूरा इंतज़ाम कर दिया मैंने इसका। तो थोड़ा सा ओला थोड़ा सा ओला इसका भी ध्यान दीजिए। और ओला ही नहीं, हर कंपनी को ध्यान देना चाहिए, ताकि थोड़ी सी भी नॉइज़ नहीं आए। जैसे कार वाले, कंपनी वाले ध्यान देते हैं, तो थोड़ा ओला भी ध्यान दे। तो बेस्ट स्कूटर है। और ऐसी वीडियोस के लिए मेरे चैनल पे बने रहिए। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपका स्कूटर कैसा चल रहा है। मेरा तो टन चल रहा है, मस्त।